देख लिया आवाज? क्या नाम है इसका? रसल स्वाइपर, घोड़ा, चंदन घोड़ा, खुन्ना सांप, ऐसे कई नाम है। इस सांप के बारे में और जानकारी के लिए दोस्तों डिस्क्रिप्शन में जाएं और दिए गए लिंक को क्लिक करें। कहीं भी जाने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब।